दरभंगा में उपद्रवी तत्व सभक द्वारा एक बेर फेर माहौल खराब करबाक कयल गेल कोशिश। हालांकि समय रहैत प्रशासनिक तत्परता के कारणे कोनो पैघ हादसा नहि भेल, मुदा इलाका में तनाव के माहौल जरूरे व्याप्त भऽ गेल अछि। दरअसल शुक्रक राति जिला के नगर थाना क्षेत्र में राम विवाह के झांकी पर पथराव के बाद बवाल भऽ गेल। विवाह पंचमी के मौका पर तरौनी गाम से निकालल जा रहल झांकी पर पथराव शुरू भऽ गेल छल। एकर बाद दुनू गुट के तरफ से ईटा पाथर फेंकल गेल। शुक्रक साँझ के देखते देखते हालत एते बिगड़ गेल जाहि गली से विवाह पंचमी के बरियाती निकलबाक छल ओतऽ केवल पाथरे पाथर देखबा में आयल। मामला में दुनू पक्ष आमने सामने आबि गेल और जाहिमे के लाठी डंडा और पत्थरबाजी भेल। एहिमे कई एक लोग के चोट सेहो अयलनि। एकर बाद भारी संख्या में पहुंचल पुलिस दुनू पक्ष के बात कऽ के हालात पर काबू केलक। एखनो इलाका में तनाव अछि, एकरा लऽ कऽ पुलिस अलर्ट मोड में अछि। दरभंगा में जाहि विवाह पंचमी के जुलूस पर पथराव कयल गेल अछि ओकरा बारे में कहल जाइत अछि जे पिछला 20 साल से अधिक समय से एतऽ से राम विवाह के बरियाती निकलैत अछि। एहिसँ पहिले कहियो एहन उपद्रव नहि भेल छल, मुदा एहि बेर अचानक मस्जिद लग से बरियाती निकलते पथराव शुरू भऽ गेल। पुलिस पत्थरबाजक पहचान अब सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो और इलाका में लागल सीसीटीवी फुटेज खंगारि के कऽ रहल अछि। जिला प्रशासन के अधिकारी इलाका में कैंप कऽ रहल छथि और दुनू पक्ष से बात सेहो कऽ रहल छथि। मौका पर पहुंचल सदर एसडीएम विकास कुमार कहल जे पथराव के बाद हालात काबू में अछि, लेकिन हिंसा किया भड़कल, आखिर ओ के लोक सब छलै जे मिथिला में राम विवाह के झांकी पर पथराव के माहौल खराब करबाक कोशिश में लागल छलथि, ई सब के जांच कराओल जा रहल अछि। विवाह पंचमी है, बारात बाजितपुर में आई थी और फिर दो पक्षों के बीच जो है सो रोड़ेबाजी हुई है। क्या मामला है सर, क्या परमिशन था यहाँ बारात आने की? देखिए, तरौली से राम जानकी का विवाह का जो बारात है वो निकल के बाजितपुर में आया। किस कारणों से दो पक्षों के बीच में थोड़ा सा दिख रहा है कि क्रिमिनल जो है मतलब झगड़ा हुआ है, रोड़ेबाजी हुई है, इसका कारण क्या है ये नहीं पता, बट अभी एकदम शांतिपूर्ण माहौल है। आप खुद जाके अभी तक हम लोग वहाँ से फ्लैग मार्च करके आए हैं। दोनों पक्ष अपने अपने घरों को जा चुके हैं, यहाँ कुछ नहीं है। जो पीछे भीड़ जमी है वो आप देख सकते हैं कि भंडारा चल रहा है, लोग उसमें आ रहे हैं, मेल फीमेल बच्चे सब भंडारा करके अपना खाना लेके खाना खा के घर जा रहे हैं। तो वैसा कोई मामला नहीं है, बट हाँ, जैसा आपने कहा कि परमिशन लिया गया था कि नहीं, किस कारणों से झगड़ा हुआ है, ये जांच का विषय है। ये यहाँ के जो लोकल थाना प्रभारी हैं जिस क्षेत्र में आता है वो जांच करेंगे और उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई की जाएगी। सर, तो क्या वो बारात जो आई थी उसका परमिशन था? ये देखना पड़ेगा, आटा मूवमेंट अभी हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन मेरी जानकारी में और जहाँ तक थाना प्रभारी की जानकारी में ये बारात का परमिशन जैसा नहीं कि था। सड़क पर देखा गया काफी रोड़ा रोड़ा सड़क पर जमा था, तो क्या लगता है? नहीं, देखिए, वहाँ हम लोग अभी घूम के आए हैं, सीसीटीवी कैमरा बहुत जगह लगे हुए हैं, जो भी होंगे सीसीटीवी कैमरा में चिन्हित हो जाएंगे और उन पर कार्रवाई की जाएगी। सर, वापसी में जो है बारात की यहाँ पूजा होती है तो वो पूजा नहीं हो पाई सर। अगर अभी आके करना चाहते हैं तो फोर्सेस मौजूद हैं, वो हमारे प्रेजेंस में आके पूजा कर सकते हैं, लेकिन अगर वो जा चुके हैं तो उसके लिए मैं उसमें अभी कुछ नहीं कर सकता। सर, घायलों की भी सूचना है, नहीं, कई लोग घायलों के घायल। अभी तक डीएमसीएच में वहाँ के थाना प्रभारी से पूछा गया है, डीएमसीएच में अभी कोई भी घायल पहुँचने की जानकारी नहीं है। कितने बजे की सर घटना है ये? ये घटना लगभग 9:30 के अराउंड की लग रही है या 8:30। तो कहाँ तक परमिशन थी इसकी 8:30 या 9 के अराउंड। जी सर, ये यात्रा कहाँ से आ रही थी? सरौनी। कहाँ तक जाना था सर? यही बाजितपुर मस्जिद तक शायद जाके टर्न लेके वापस जाना था। सूचना नहीं है तो एग्जैक्ट नहीं बता सकता हूँ आपको, बट सब जांच में आ जाएगा क्लियर। सीसीटीवी कैमरा भी लगा है, तो जिसने भी रोड़ेबाजी की है किसी भी पक्ष पे हो उन पर कार्रवाई की। पता चला इससे पहले भी इस तरह की घटना हो चुकी है वहीं पर। वह पुरानी घटना है, शायद वो 19 की घटना है। लेकिन सर, इस तरीका का प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं समिति तो थाना उनको स्तर नहीं, की ऑब्वियसली उनको थाना स्तर पे अनुमंडल स्तर पे ये जानकारी ज़रूर देनी चाहिए, वो उनकी सुरक्षा और बाकी लोगों की सुरक्षा की भी बात होती है। तो उस समय सर जिस समय घटना घटी है उस समय प्रशासन यहाँ पे मौजूद नहीं थी। नहीं, सूचना नहीं है तो प्रशासन मौजूद नहीं। यात्रा के साथ प्रशासन नहीं थी? नहीं, ऐसी लेकिन उन्होंने कोई सूचना ही नहीं दिया है। जी।